तो या हुआ भाई क्रैंक देख लियो बाइक की। जब अपना इंजन में तो आवाज आने लगे नहीं है, जिस तरह मिंडक बोल दो ट्रैक्टर, तो भैया क्रैंक में तो आवाज करा, ठीक है ना। तो इसकी असेंबली हो नहीं है, ये देखो या, तो इसका अंदर तो बैरिंग लूज हो जाता है या नवी डालनी पड़ा, तो इस कारण ये आवाज करने लग जा। तो क्रैंक की आवाज ऐसी आती है। और ये हो गया दोस्तों इसका गियर बॉक्स, देख लो डिलक्स बाइक का गियर बॉक्स है ये। और ये है इसकी क्रैंक। तो अगर आपको बाइक से रिलेटेड सभी वीडियो देखनी है, रिपेयर की या सभी मॉडिफाई की, तो आप हमारे चैनल पर जाकर सभी वीडियो देख सकते हो। और सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।